हेलो भाई, तो कैसे हो आप सब। इस वीडियो में हम बात करेंगे जो KVS NVS JSA का टायर 2 हो चुका है, तो उसके क्या टाइपिंग रूल्स रहने वाले हैं और कितनी टाइपिंग चाहिए। क्या KVS NVS के लिए अलग अलग टाइपिंग चाहिए, दोनों के लिए सेम टाइपिंग स्पीड मांगी गई है। ठीक है, तो हम इस बारे में बात करेंगे। बैक स्पेस अलाउड है नहीं है, टाइपिंग कैसे होगी, पेपर टू स्क्रीन होगी या स्क्रीन टू स्क्रीन होगी, ठीक है, कब तक कंडक्ट हो सकती है। हम इन सब के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले आपका डाउट है कि जो KVS NVS का JSA की टाइपिंग है उसमें बैक स्पेस अलाउड है या नहीं है। बैक स्पेस अलाउड है या नहीं है, तो बिल्कुल आपका बैक स्पेस अलाउड है। ठीक है, और आपकी जो टाइपिंग है वो स्क्रीन टू स्क्रीन होगी। ठीक है, स्क्रीन टू स्क्रीन कराई जाएगी। ठीक है, जिसको जो है CBSE द्वारा कंडक्ट करवाया जाएगा। ठीक है, टाइपिंग स्क्रीन टू स्क्रीन होगी, जो कि पेपर टू स्क्रीन के कंपैरिजन में बहुत ही आसान रहती है। ठीक है, पेपर टू स्क्रीन होती है वो बहुत ही थोड़ी हार्ड मानी जाती है, स्क्रीन टू स्क्रीन ईजिली हो जाती है। ठीक है, इसमें स्पीड जो है वो KVS और NVS दोनों में ही, ठीक है, दोनों में ही 35 वर्ड पर मिनट मांगी गई है। इसमें KVS NVS में पहले 30 वर्ड पर मिनट होती थी, लेकिन बाद में इसका जो है CBSE द्वारा नोटिस निकाल दिया गया था, जिसके बाद दोनों की टाइपिंग 35 वर्ड पर मिनट इंग्लिश के लिए और हिंदी के लिए 30 WPM कर दी गई है। ठीक है, इसमें आगे बात करें तो जो है आगे बात करें तो जो अब हम देखेंगे कि क्या कहते हैं उसे, तो अब हम बात करेंगे कि इसमें मिस्टेक्स कैसे काउंट की जाती हैं। ठीक है, तो आपको जो है आपके 95% जो है एक्यूरेसी मांगी जाती है, 5% एरर माफ़ किए जाते हैं इसमें। ठीक है, 5% एरर माफ़ किए जाते हैं, 95% एक्यूरेसी मानी जाती है। आपको लगभग 350, लगभग क्या पूरे 350 वर्ड टाइप करने होते हैं, जिसमें 5 स्ट्रोक्स का एक वर्ड माना जाता है। तो इस हिसाब से आप कैलकुलेट कर लीजिए कि आपको कितने स्ट्रोक्स करने पड़ेंगे। लगभग 1700 से 1750 के आसपास बैठते हैं शायद, आपको उतने स्ट्रोक्स प्रेस करने होंगे। ठीक है, 5 स्ट्रोक्स का 1 WPM माना जाता है। ठीक है, 350 वर्ड्स आपको लिखने होंगे, जिसमें 95% की एक्यूरेसी मानी जाती है और 5% एरर मानने जाते हैं, आपके माफ़ कर दिए जाते हैं। ठीक है, तो अब आपको जो है प्रैक्टिस करनी है वो कम से कम 40 WPM पर मिनट की प्रैक्टिस करनी है घर पे, स्क्रीन टू स्क्रीन। जो कि आप फ़ोन हो आपके पास उससे भी कर सकते हो, TG कनेक्ट करके कीबोर्ड से, और अगर आपके पास लैपटॉप कंप्यूटर है तो वो बेस्ट ही है अपना। ठीक है, और मैं आपको सॉफ्टवेयर बताऊं तो सोमना टाइपिंग होता है, जो कि कंप्यूटर के लिए बेस्ट माना जाता है, कंप्यूटर लैपटॉप के लिए। तो आप इससे प्रैक्टिस कर सकते हैं। ठीक है, और अपनी स्पीड को इम्प्रूव कर सकते हैं। मैंने आपके डाउट क्लियर कर दिए हैं। जो कि बड़ा डाउट यही था कि NVS और KVS में पहले अलग अलग टाइपिंग मानी जाती थी, लेकिन अब दोनों में ही 35 WPM कर दी है। ठीक है, तो चलिए मिलते हैं आपको ऐसी ही और किसी वीडियो के साथ। अगर आपको कट ऑफ की वीडियो देखनी है कि कौन सी कैटेगरी की टायर 2 के लिए क्या कट ऑफ रह सकती है, तो मैंने एग्ज़ाम खुद दिया है और मैं आपको बता सकता हूँ कि किसकी की क्या कट ऑफ है। इसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, और आप हमारे चैनल पर जाकर वो वीडियो को देख सकते हैं जिसमें कट ऑफ के बारे में बताया गया है। धन्यवाद।